मैं एक बारी मैंने यश जी की फिल्म में घोड़ा भी चलाया था। मेरे और आमिर खान के बीच में रेस थी। अरे बाप रे बाप। और टीनू वर्मा उसके फाइट डायरेक्टर थे। तो उन्होंने मुझे बताया नहीं कि वो कुछ करने वाले हैं। उन्होंने घोड़े के मतलब पूंछ में उंगली कर दी, पूंछ में। ओह माय गॉड। और ये आपका बड़प्पन है, आप पूंछ बोल रहे हैं। बैठा दुनिया बुलाई सच्ची तेरे पीछे वाली है टॉप टप लाई फिर नवी गड्डिया कढ़ाई देख चल हुण चलिए